Which bird does not make its own nest? कौन सा पक्षी है जो अपना घोंसला नहीं बनाता है? आंसर cuckoo bird. Which bird can run faster than horse? कौन सा पक्षी है जो कि हॉर्स से ज़्यादा तेज दौड़ सकता है? आंसर ostrich. Which bird cannot fly? कौन सा पक्षी है जो कि उड़ नहीं सकता? आंसर penguin. Which bird can fly backward and sideways? कौन सा पक्षी है जो कि पीछे एवं साइडवे से उड़ सकता है? आंसर hummingbird. Which bird can learn and speak up to 100 words? कौन सा पक्षी है जो कि up to 100 वर्ड्स सीख एवं बोल सकता है? आंसर पैरट. What is the maximum heartbeat of hummingbird per minute? hummingbird की मैक्सिमम हार्टबीट कितनी होती है? आंसर 1200. A butterfly uses which part of its body to taste? एक तितली टेस्ट करने के लिए अपने बॉडी के किस पार्ट का यूज़ करती है? आंसर फीट. द बर्ड हु लेज द स्मॉलेस्ट एग इन द वर्ल्ड. वो कौन सी पक्षी है जो कि वर्ल्ड का सबसे स्मॉलेस्ट एग देती है? आंसर हमिंगबर्ड. Which bird's eyes are larger than their brain? किस पक्षी की आइज उसके ब्रेन से बड़ी होती है? आंसर ऑस्ट्रिच. हाउ मैनी legs does a butterfly have? तितली के कितने पैर होते हैं? आंसर 6.